नमस्कार जी, राम राम। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आप भी अगर रॉयल एनफील्ड की कोई भी नई गाड़ी परचेस करते हो तो उसकी चैन सेट की लॉन्ग लाइफ कैसे बढ़ाएं, या चैन में अगर कोई भी साउंड आए तो अपने को कौन सा स्प्रे यूज़ करना है। तो बेसिक रॉयल एनफील्ड का चैन स्प्रे आता है जो कि एक लुब्रिकेंट, एक क्लीनर जो होता है चैन को क्लीन करने के लिए होता है, और लुब्रिकेंट जो होता है चैन को लुब्रिकेशन करने के लिए होता है। इसको आप नॉर्मली 500 किलोमीटर पर अपनी गाड़ी में करते रहेंगे तो आपकी चैन की जो लॉन्ग लाइफ है ना भाई एकदम बढ़ जाएगी। और जो चैन सेट आपका 10-12 हज़ार चलता है आराम से 20-22 हज़ार